एक शांत जंगल के किनारे एक छोटा बंदर अकेला उदास बैठा था। अचानक एक घायल तोता पेड़ से नीचे गिर गया। बंदर ने तुरंत दौड़कर उसे अपनी गोद में उठा लिया। उसने पत्तों से पट्टी बनाकर तोते के पंख पर बांधी। तोता मुस्कुराने लगा और दोनों की दोस्ती हो गई। कुछ देर बाद बारिश शुरू हुई। तोता ठंड से कांपने लगा। बंदर ने अपने फटे कपड़े का टुकड़ा उसे ओढ़ा दिया। खुद भीगता रहा। सुबह तोते के पंख ठीक हो गए। वो उड़कर गया, पर थोड़ी देर बाद वापस आकर बंदर के पास बैठ गया। उनकी ये दोस्ती पूरे जंगल के लिए एक मिसाल बन गई।